जब भी आप अपने व्हाट्सएप पे जाके किसी भी व्यक्ति का स्टेटस वॉच करते होंगे, देखते होंगे, तो वहाँ पे आपको एक साउंड सुनाई नहीं देती होगी उस व्हाट्सएप की। जैसे कि मैं अपने व्हाट्सएप पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे स्टेटस पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे कोई भी स्टेटस है, जैसे कि कोई लिखा हुआ है, कोई इमेज वाला स्टेटस है, तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं आती है। लेकिन जब कोई वीडियो वाला स्टेटस होता है, उस पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो उस स्टेटस की आवाज़ नहीं आती होगी। ठीक है, अगर आपको साउंड नहीं सुनाई दे रही है व्हाट्सएप स्टेटस की, तो आपको कैसे सही करना है इस प्रॉब्लम को इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। ठीक है, बिल्कुल इजी तरीका है, सिंपल है। देखो, सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप से बाहर निकल आना होगा और वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना होगा, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा हेल्पफुल वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं। देखो, सबसे पहले आपको एक ही काम करना है, आपको सबसे पहले अपनी मोबाइल की सेटिंग के अंदर जाना है। कोई भी स्मार्टफोन हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो मैं आपको बताऊंगा वो हर स्मार्टफोन में सेटिंग वर्क करेगी। तो यहाँ पे आपको ऊपर सेटिंग का एक सर्च बार मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे और लिखेंगे डू नॉट। अगर इससे भी आपका नहीं हो रहा है तो लास्ट में बताऊंगा आपको कैसे करना है। डू नॉट डिस्टर्ब साउंड एंड वाइब्रेशंस पे आप क्लिक करेंगे। अगर ये ऑप्शन आपका ऑन है, ठीक है, इस तरीके से ऑन है, ये देख लेना है, तो इसे कर दीजिए यहाँ से बंद। ठीक है, जैसे मैंने बंद कर दिया। ठीक है, जैसे आपको इस तरीके से बंद करना है और यहाँ से आप बैक चले आएंगे। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे एक चांद का आइकन होता है, ये अभी देखेंगे। उसका मतलब ये है कि डू नॉट डिस्टर्ब आपके फ़ोन में लगा हुआ है, ये ऑन है, तो आपको इसे कर देना है यहाँ से बंद, अगर वहाँ से नहीं हो रहा है तो। ठीक है, लास्ट में आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है, सेटिंग में जाएंगे। ठीक है, और यहाँ पे आपको मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे मेन सेटिंग तो यहाँ होती है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको लिखा है वॉल्यूम बटन फंक्शन, इस तरीके से। तो यहाँ पे आपका रिंगटोन वाला यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे आपको करना है मीडिया। ठीक है, क्या करना है, मीडिया, इस तरीके से कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पे होगा, तो इसे भी यहाँ से बंद कर दीजिए। उसके बाद आपको मिलेगा यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड। अगर आप नोटिफिकेशन साउंड भी रखना चाहते हैं, ये देख सकते हैं, इसे भी यहाँ से ऑन कर दीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, अपने फ़ोन से बाहर निकल आना है। एक बार एक काम और कर लीजिए, यानी कि अभी एक काम और कर लीजिए, प्ले स्टोर पर जाके अपने व्हाट्सएप को अपडेट कर लीजिए। ठीक है, अपडेट करने के बाद फ़ोन का जो पावर वाला बटन है उसे आप दबाएंगे और यहाँ पे आपको मिलेगा इस तरीके से रीस्टार्ट या रीबूट। अपने फ़ोन को रीस्टार्ट या रीबूट कर लेना होगा। उसके बाद आपका जो स्टेट यानी कि दूसरे का स्टेटस जब आप बात करेंगे तो उसमें साउंड आएगी 100%। फिलहाल लेता हूँ विदा, जय हिंद।